बड़ी खबर यूपी के राजधानी लखनऊ से आ रही है। एमडी न्यूज़ की खबर का दिखा असर, सड़क का मरम्मत कार्य हुआ शुरू। बता दें कि थाना चिन्हट विकल्प खंड अंतर्गत तकबा चौराहे से रेल विहार चौराहे तक रोड मरम्मत का कार्य शुरू हो गया है। कंस्ट्रक्टर द्वारा जगह जगह डामर भरे जा रहे हैं। बता दें कि जिसको लेकर एमडी न्यूज़ ने खबर चलाया था, जिसके बाद से पीडब्ल्यूडी विभाग खबर को संज्ञान लेते हुए सड़क का मरम्मत कार्य शुरू करवा दिया है।